बहरीन में नाकाम हुआ अमेरिकी डिफेंस। मनामा में मिस फायर हुई पैट्रियट मिसाइल। साथ ही बहरीन में अमेरिकी डिफेंस एक तरीके से नाकाम देखा गया। बड़ी खबर बहरीन से, जहां मनामा में मिस फायर पैट्रियट मिसाइल हुई है। बहरीन में अमेरिकी डिफेंस नाकाम हुआ। बहरीन में अमेरिकी डिफेंस हुआ नाकाम। मनामा में मिस फायर हुई पैट्रियट मिसाइल। बहरीन में नाकाम हुआ अमेरिकी डिफेंस।